महफिल में शमा बांध दिया, जिसमें कई हंसी लड़कियों ने अपने खूबसूरत अदाओं से रैंप वॉक किया। इस कार्यक्रम के जज रहे सनी अग्रवाल और कविता कनाके। इस शो की विनर रही रोजलिन डिसूजा और फर्स्ट रनर अप रही लाड़ा लक्की। हैंडसम अभिनेता मान कपूर बने शो स्टॉपर। स्पेशली ये अवार्ड फंक्शन थोड़ा डिफरेंट था और इसके अंदर हम लोगों ने 137 कंपनीज़ को इनवाइट किया था। इसके अंदर 70 मैन्युफैक्चरर्स हैं जो गारमेंट्स और ब्यूटी रिलेटेड प्रोडक्ट्स हैं। कुछ यूनिक करना चाहते थे, इसलिए ऐसा यूनिक ऑर्गेनाइज किया। जैसे आपने देखा कि एक 1200 की पब्लिक थी और लोगों ने काफ़ी अच्छा एंजॉय किया। ये मिस्टर एंड मिस निर्वाणा इंडिया सीज़न 2 हमने किया था। यहाँ पे आपने देखा रशिया से लेके अर्जेंटीना से लेके 4-5 कंट्रीज़ ने पार्टिसिपेट किया था। सबसे खास बात इस इवेंट की ये थी कि इसके अंदर नो ऑडिशन, नो पोर्टफोलियो चार्जेस, नो एंट्री फीस और ये टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट होता है। ये जो डिवाइन फैशन लाइफस्टाइल इंडिया लिमिटेड करता है। तो ये हमारे जो सीनियर्स हैं जो डीएफएल के साथ मेरे साथ सिड है, जो गए 15 साल से, मिस्टर मुजीब खान गए 18 साल से है और मिस्टर रामे। तो ये हम लोग जो हमारा जो ग्रूमिंग है या जो हम फैशन एजेंसी जो चलाते हैं, ये अर्निंग सोर्स के हिसाब से नहीं चलाते। आपने देखा रहेगा कि डीएफएल एविएशन, डीएफएल प्रॉपर्टीज, डीएफएल व्हाट नॉट। सो वी हैव एन नंबर ऑफ बिजनेसेस विच वी रन एंड मोस्टली एक पैशन है, फैशन रिलेटेड हम सभी का। एक अलग अलग बिजनेसमैन है, अलग क्षेत्र के हम लोग आते हैं साथ में और ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ करते हैं जिसमें जो न्यू कमर लड़कियाँ, स्पेशली लड़के हैं, जिनका जो सोशल या वो कुछ होता है वो ना हो। हाँ, वो तो बिल्कुल रहेगा क्योंकि माँ ने भेजा हुआ है यहाँ पे। तो सख्त रास्तों पर भी आसान ये सफ़र लगता है, सख्त रास्तों पर भी आसान ये सफ़र लगता है और ये मेरी माँ की दुआओं का असर लगता है। ने बहुत अच्छा कैटवॉक किया है एंड मकसद कुछ नहीं था और सनी अग्रवाल का थैंक्स बोलता हूँ एंड दैट्स इट। मैं बस आ गया हूँ। इवन मैं कल चंडीगढ़ में शूट कर रहा था, जस्ट सुबह ही मैं मॉर्निंग में ही आया हूँ, तो बस आ गए हैं। अभी मेरी अपकमिंग 2 पंजाबी मूवीज़ हैं एंड एक मैं अभी डॉक्यूमेंट्री मूवी करके आया हूँ चंडीगढ़ में और अभी रिसेंटली मैंने एक ऐड भी किया है एंड बस बाकी अपकमिंग मेरे प्रोजेक्ट्स हैं जो कि मैं अभी डिस्क्लोज़ नहीं कर सकता। वो आप लोगों को टाइम आने पे पता चल जाएगा और दिखेगा। बहुत टफ था। सारी लड़कियाँ बहुत ब्यूटीफुल है, बहुत गॉर्जस है, पर विनर तो एक ही होगी, तो बहुत टफ है। बट सब मॉडल्स काफ़ी अच्छी है, काफ़ी ब्यूटीफुल है। सो सभी मॉडल्स को ऑल द बेस्ट। मैं चाहता हूँ कि मैं कास्टिंग डायरेक्टर एंड फिल्म मेकर हूँ बॉलीवुड में। सो मैं थैंक यू सो मच मिस्टर नैश नरेश जो डीएफएल के ओनर है। उन्होंने मुझे आज इतनी बड़ी अपॉर्चुनिटी दी कि मैं इतना बड़ा फैशन शो जज कर पाऊँ। आई एम थैंक यू सो मच। He is so hot. What can I say about him? Everybody know. Okay, Man Kapoor is very good by heart. Actually मैं उनको ज़्यादा तो नहीं जानती, लेकिन जितना जान पाई हूँ तो यही कह सकती हूँ कि he is very nice man और काफ़ी अच्छे इंसान है। तो अच्छे इंसान की कदर करे पीपल भी, और साथ ही में जिस तरह से वो बात करते हैं जो तो वो जैसे बात करते वो वैसे ही है, ना कि वो शो करते। My recent music video that is Tu Mile by T Series only. So and about this one, so yeah, I'm really happy and glad because this DLF give me this opportunity to to walk and by catwalk. So yeah, people are really good and so cooperative as well and I'm loving it. By the way, मेरा नाम अरशफा खान है एंड जो मैंने रैंप वॉक किया वो मेरे लिए बहुत अच्छा था, बट ये नहीं पता कि दूसरों को कैसा लगा है। लेट्स सी कि दूसरों को कैसा लगा है। और आई एम एक्टर, आई हैव डन वीरा, उतरन, बालवीर, ये मोहब्बतें, जिनियो जूजू, छल शर्मात, मेरी दुर्गा, गंगा, एंड आई हैव डन 12+ ad also. Hi, my name is Lada Laki. I'm an international actress and now I'm also a filmmaker. So I'm happy to be here. Thank you so much. And I'm happy to say that DFL, they invite me here. So it's nice place and nice people. And special thank for Sani Agarwal. My name is Shabneet, first of all. I'm from Thane. I love fashion and my favorite hobby is traveling. तो यहाँ पे आके जो मैंने सीखा है, it's been a journey. It's been an amazing ride. I thank everyone and